خلاص اليمين في الحجة أمير المؤمنين في الحديث محمد بن إسماعيل بن إبراهيم الجعفي البخاري رحمه الله تعالى، نفعنا الله بعلومهم وفيوضهم عليه. باب استعمال فضل وضوء الناس. وأمر جرير بن عبد الله رضي الله تعالى عنهما أهله أن يتوضأوا بفضل سواكه. حدثنا آدم قال حدثنا شعبة قال حدثنا الحكم قال سمعت أبا جحيفة يقول خرج عليه النبي صلى الله عليه وسلم بالهاجرة فأتي بوضوء فتوضأ فجعل الناس يأخذون من فضل وضوئه فيتمسحون به، فصلى النبي صلى الله عليه وسلم الظهر ركعتين والعصر ركعتين وبين يديه جنازة. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وآله وأصحابه أجمعين. أما بعد، مصنف رحمة الله تعالى عليه نے ترجمة الباب قائم کیا. باب استعمال و فضل وضوء الناس، لوگوں کے وضوء سے بچے ہوئے پانی کا کیا حکم ہے؟ اس کو مصنف رحمۃ اللہ علیہ یہاں پر ذکر کرتے ہیں. وضو سے بچا ہوا پانی، فضل وضو یعنی وضو کرنے کے بعد جو پانی بچ جائے اس کو بھی کہا جاتا ہے. اس لیے کہ اس زمانے میں جو وضو ہوتا تھا وہ تو برتنوں میں پانی لے کر ہوتا تھا، لوٹوں میں پانی لے کر ہوتا تھا، ٹشتوں میں پانی لے کر ہوتا تھا، تپیلوں میں پانی لیا اور اس سے وضو کیا جاتا تھا. موجودہ زمانے میں آج کل کی طرح حوض یا تو کیا نل کے ساتھ تعلق نہیں تھا کہ بس مستقل پانی آتا ہی رہے. آگے ان کریوں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جن کا برتنوں سے وضو کیا جاتا تھا اس کی تفصیل بھی آگے آ رہی ہے. تو اگر کسی آدمی نے اس برتنوں میں پانی لیا ہے اور اس سے وضو کیا ہے، اس میں ہاتھ ڈال کر وضو کیا ہے، تو پھر اس صورت میں وہ پانی جو ہے وہ بھی فضیلت والا ہو گیا، وہ بھی پانی اس کی برکت والا ہو گیا. اب وضو کرنے کے بعد جو پانی بچ گیا لوٹے میں بچ گیا، یا تو حضور اکبر صلی اللہ، یا تو کیا ہے کوئی تپیلی یا قدح وغیرہ میں وضو کر رہا تھا اس میں پانی بچ گیا، یہ بھی فضل وضو ہے، یعنی وضو سے بچا ہوا پانی اور برکت والا پانی ہے. ابھی صورت میں اس کو پی لینا چاہیے. کیا کرنا چاہیے دوسرے استعمال وغیرہ کرنے میں، یہ جائز اور درست ہے. دوسری صورت یہ کہ آدمی وضو کر رہا ہے اور وضو کرنے کے وقت میں اس نے چہرے کے اوپر پانی ڈالا، اور چہرے پر پانی ڈالنے کے بعد ظاہر بات ہے کہ پانی تو وہاں رہے گا نہیں، پانی نیچے گر جائے گا. تو چہرے سے گرنے کے بعد زمین پر گرنے سے پہلے پہلے اگر اس پانی کو لے لیا یا اس پانی کو جمع کر لیا یا اس پانی کو استعمال کر لیا، تو یہ بھی فضل وضو ہے، وضو سے بچا ہوا پانی ہے. اس صورت میں اس کا کیا حکم ہے؟ تبھی صورت میں مسئلہ یہ ہوگا کہ مائع مستعمال کا کیا حکم ہے، اس کو استعمال کرنا جائز کہ نہیں، یا اس کو پاک قرار دیا جائے گا یا نہیں ہے. امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالی علیہ سے نقل کیا جاتا ہے کہ اللہ جل جلالہ و من والوں نے حضرت امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کو بہت ہی اونچا درجہ عطا فرمایا تھا. اس وجہ سے اگر کوئی آدمی وضو کرتا تھا تو وضو کرنے کے وقت میں اس کے بدن سے جو گناہ جھڑتے تھے وہ امام صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ دیکھ لیا کرتے تھے. اور اس گناہ جھڑنے میں آدمی کے گناہ صغیرہ بھی ہوتے ہیں، گناہ کبیرہ بھی ہوتے ہیں. تو امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ سے اسی وجہ سے مائع مستعمل کے سلسلے میں مختلف اقوال نقل کیے جاتے ہیں. مائع مستعمل وہ کیا ہے؟ نجس ہے، مائع مستعمل پاک ہے لیکن پاک کرنے والا نہیں ہے، وغیرہ وغیرہ. صحیح قول یہ ہے کہ مائع مستعمل پاک ہے لیکن پاک کرنے والا نہیں ہے. بہرحال مصنف رحمت اللہ تعالیٰ علیہ نے یہاں پر یہ بتایا کہ استعمال و فضل الوضوء الناس، اور جریر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ کے متعلق نقل کیا جاتا ہے کہ جب وہ مسواک کرتے تھے تو مسواک کرنے کے بعد اس مسواک کو وہ جو پانی کا برتن تھا اس میں رکھ لیا کرتے تھے. ظاہر بات ہے کہ پانی کا مسواک جو ہے خود انہوں نے استعمال کیا اور پھر اس کے بعد پانی کے برتن میں رکھ دیا، تو وہ پانی جو ہے وہ مسواک والا ہو گیا یا مستعملہ مسواک والا پانی ہو گیا، اور پھر وہ فرماتے کہ اس سے وضو کرو. تو معلوم ہوا کہ اس سے وضو کرنا جائز ہے اور یہ مائع مستعمل ناپاک نہیں ہے. بہرحال
दूसरी हदीस इमाम इस तर्जुमा बाब पर इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ताला अलैह ने वो हदीस जिक्र की, कहा समय तो आबाद जो हाइफा था यकुलो खरज अलैना नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिल हाजिरा, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे पास बिल्कुल दोपहर के वक्त में हाजिर हुए। हाजिरा उस वक्त को कहा जाता है कि जिस वक्त धूप बहुत सख्त तेज होती है। वो उतिया बे वजू ही हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास लिए वजू का पानी लाया गया। फतवजा व जाल अन्नास याखुजून मिन फजल वजू ही, अब हुजूर अकदर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो वजू कर रहे थे और वजह से चेहरे मुबारक से हुजूर अकदर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दस्ते मुबारक से जो पानी गिर रहा था, सहाबाए किराम रिजवानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन उस पानी को तबर्रुकन हासिल करने के लिए क्या बहुत ही ज्यादा मेहनत कर रहे थे, बहुत ज्यादा कोशिश कर रहे थे और बहुत ज्यादा क्या कर रहे थे, एहतमाम करके उस पानी को हासिल कर रहे थे। जिसको पानी मिल जाता था वो लेकर अपने बदन पर लगा लिया करता था, और जिसको पानी नहीं मिलता था वो अगर किसी ने अपने बदन के ऊपर पानी लिया है तो उस पानी उसके बदन पर वो हाथ लगाकर वो उस क्या है तबर्रुक हासिल कर लिया करता था। तो मालवा के माए मुस्तमल जो है वो पाक है, उसको बदन के ऊपर लगाना जायज है। हमारा सही कॉल हमारा सही कॉल भी हमारा अनाप का यही है कि माए मुस्तमल पाक है लेकिन पाक करने वाला नहीं है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके सामने एक छोटा सा निजा था, काला अबू मूसा दान नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेकदही, हुजूर अकदर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक प्याला मंगवाया, बेकदिन फीहे माउ फकसला यदही वजहू फीहे व मज्ज फीहे, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस पानी से चेहरा भी धोया हाथ भी धोया और उस पानी में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुल्ली भी फरमाई और फिर उसके बाद फरमाया लहु मा अशरबा मिनहु व फरगा अला वुजूहिहिमा और नहुरे तमाम। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया इस मुतबर पानी को अपने चेहरे के ऊपर और इसी तरीके से अपने गले पर और अपने कंधे पर वगैरह पर क्या है उनको लगा लो और बरकत कर लो। حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا يعقوب بن ابراهيم بن سعد قال حدثنا ابي عن صالح عن ابن شهاب قال اخبرني محمود بن الربيع وهو الذي مد رسول الله صلى الله عليه وسلم في وجهه وهو غلام من ذكره ये हदीस महमूद इब्ने रबी वाली हदीस हमारे सामने पहले भी गुजर गई। वो फरमाता है कि मैं छोटा सा बच्चा था, हुजूर अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए और क्या है एक कुएं में से रस्सी डालकर पानी निकाला, हुजूर अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस पानी में से अपने मुंह में लिया और मुंह में भरने के बाद हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम करके मेरे मुंह के ऊपर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पानी को डाला। बहरहाल बचपन की रिवायत वो कर रहे थे और वो बताया था कि बचपन की रिवायत कितने साल के रिवायत मोतबर होगी, वो बताया था वहां पर ये हदीस गुजरी है कि हुजूर अकदर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस डोल में से पानी लिया अपने मुंह में और मुंह में पानी लेने के बाद फिर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरे मुंह पर पिचकारी डाली। तो जाहिर बात है कि पानी मुंह में लेने की वजह से वो पानी मुस्तमल हो गया और फिर वो पानी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दूसरे के ऊपर डाला। अगर नापाक होता तो फिर उस सूरत में तो ये जायज नहीं था, इसलिए कि किसी के बदन को किसी के कपड़े को नापाक करना तो मुनासिब नहीं है, लेकिन क्या है वो पाक था इस वजह से हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने डाला। मज्जा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फी वजही वो गुलाम मिन बीरी वकाल उरवता निल मिसवर वगैरह यसद्दिकु कुल वाहिद मिनहुमा साहिबहु वैजा तवाज़ा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वुजू फरमाते थे तो सहाबाए किराम रिजवानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन हुजूर अकदर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बदन मुबारक से लगे हुए पानी को जो गिर रहा था उसको हासिल करने के लिए बहुत कोशिश करते थे, बहुत एहतमाम करते थे, बहुत मेहनत करते थे और उस तरीके से वो पानी को हासिल किया करते थे। यकतलून अला वुजूही, कैताल के माने कत्लोगारगिरी नहीं बल्कि कैताल में जिस तरीके से बहुत शिद्दत होती है इसी तरीके से उस पानी को हासिल करने के लिए बहुत ही ज्यादा एहतमाम करते थे जी। حدثنا عبد الرحمن بن يونس قال حدثنا خاتم بن اسماعيل عن الجعد
قال سمعت سعيد بن يزيد يقول ذهبت بي خالتي إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقالت يا رسول الله إن ابن أختي وقع فمسح رأسي ودعا لي بالبركة ثم توضأ فشربت من وضوئه ثم قمت خلف ظهره فنظرت إلى خاتم النبوة بين كتفيه مثل زر الحجلة. ये बाप बिला तर्जमा है और पहले मैंने बताया था कि बाप बिला तर्जमा और क्या क्या है उसकी तौजिया क्या क्या है उसने बताया था कि क्योंकि मिन वजीन पहले बाप के साथ इसका ताल्लुक होता है लेकिन क्या है दूसरा भी खास इसमें मसला हुआ करता है खास नई बात भी हुआ करती है इस वजह से मूसा ने रहमत बाप बिला तर्जमा क्या है। बहरहाल ये बाप बिला तर्जमा क्या है मूसा ने रहमतुल्लाह ताला ने और उसमें साहिब इब्ने यजीद रजी अल्लाह तआला की रिवायत को जिक्र की है। वो कहते हैं कि ज़हबत भी खालती मेरी खाला मुझे हुजूर अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास ले गई। हुजूर अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास सहाबाए किराम रिज़वानुल्लाह तआला अलैहिम अजमईन अगर बीमार हो जाते थे या उनके औलाद में से कोई बीमार हो जाता था या परेशान हो जाता था तो सहाबाए हुजूर अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में ले जाते थे और अर्ज करते थे हुजूर अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या तो पानी पिला देते थे या क्या है हुजूर अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआ फरमा देते थे तो इसको जैसा अल्लाह तआला शिफा तो फरमा दिया करता था। तो हजरत साहिब इब्ने यजीद रजी अल्लाह फरमाते हैं छोटा बच्चा था मेरी खाला मुझे हुजूर अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास ले गई और ले जाकर उन्होंने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से शिकायत की कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये मेरी बहन का बच्चा है और क्या है उसको जरा सी तकलीफ है बीमार है उसमें पाँव में दर्द है पाँव में तकलीफ है इस वजह से मैं उसको आपके पास लाई लाई हूँ। ज़हबत बी खालती इला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़क़ालत या रसूलल्लाह इन इब्न उख्ती मेरे बहन का ये लड़का वाकया बीमारी में मुबतला हो गया है बस हुजूर अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फमसा रासी मेरे सर के ऊपर मसा किया व दाली बिल बरकत और मेरे लिए बरकत की दुआ फरमाई फिर वुजू किया व शरब तो मिन वजू ही। अब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वुजू करने के बाद जो थोड़ा सा पानी बच गया था उस पानी को मैंने पी लिया सुम्मा कुम तो खलफ ज़हरी फिर मैं हुजूर अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पीठ के पीछे खड़ा हो गया वह नजर तो इला खातम नबुवा हुजूर अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पीठ के पीछे क्या खातम नबुवत की तरह क्योंकि हुजूर अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह तबारक व तआला ने खातम नबीयीन बनाया है इसके बाद अब कोई नबी आने वाला नहीं है तो गोया के खातम नबी की एक अलामत हुजूर अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस्म मुबारक पर जर्रे हजला एक परिंदे के छोटे से अंडे की तरह क्या एक जगह उभरी हुई थी जो गोया के खातमुन नबूवत का एक मोहर थी। तो मैंने देखा बन बैन कतफई है मिसल जर्रिल हजला जर कहते हैं अंडे को और हजला कहते हैं परिंदे को हमारे यहाँ जिस तरीके से कबूतर होता है इस किस्म का एक परिंदा होता था उसके छोटे छोटे अंडे होते थे तो उसी छोटे से अंडे की तरह हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीठ के पीछे क्या है खातमुन नबूवत जी। من بعد حسين شكا من غرفة واحدة حدثنا مسدد قال حدثنا خالد بن عبد الله قال حدثنا عمرو بن يحيى عن أبيه عن عبد الله بن زيد رضي الله تعالى عنه أنه أفرغ من الإناء على يديه فغسلهما ثم غسل أو مضمض واستنشق من غرفة واحدة فعل ذلك ثلاثا فغسل يديه إلى المرفقين مرتين مرتين ومسح برأسه ما أقبل وما أدبر وغسل رجليه إلى الكعبين ثم قال هكذا وضوء رسول الله صلى الله عليه وسلم. बाबुन मजमजा वस्तन सका मजमजा के माने आते हैं कुल्ली करना इस्तिनशाक के माने आते हैं नाक में पानी डालना गुरफे वाहिदा एक ही चिल्लू से पानी लेने की बहुत सारी शक्लें यहाँ पर निकलती है। मसलन हाथ में पानी लिया और पानी लेने के बाद एक मरतबा दो मरतबा तीन मरतबा कुल्ली ली और इसी तरीके से तीन मरतबा नाक में डाला दो तरीका ये हो गया। तीसरा तरीका ये है कि कुल चुल्लू का भर पानी लिया
कुल्ली कर लिया, मुंह में पानी लिया और फिर दूसरा पानी नाक नाक के लिए लिया, फिर दूसरा पानी लिया जिससे कुल्ली भी की, नाक में पानी लिया। तो इस तरीके से 5-6 शक्ल ये सूरत में हुआ करती है। मतलब ना ये है कि माए मुस्तमल पाक है नापाक नहीं है, इसलिए कि जब उसने पहली मरतबा कुल्लू कुल्ली करने के लिए या पहली मरतबा जब मुंह में पानी खींचा तो जो हाथ में पानी था वो तो मुस्तमल हो गया, अब दूसरी मरतबा पानी लेगा तो वो भी वही पानी होगा, तीसरी मरतबा वो पानी लेगा तो वही मुस्तमल शुदा पानी होगा, या अगर नाक में डाल रहा है तो एक मरतबा नाक में डालने की वजह से वो जो हाथ में पानी रहा उसमें इस नाक का हिस्सा डूब गया, इस वजह से वो पानी भी माय मुस्तमल हो गया। तो मुसनफ रहमतुल्लाह ताला इन तर्जमतुल बाब से ये बताना चाहता है कि माय मुस्तमल पाक है, इस वजह से अगर इस तरीके से लिया जाएगा तो ये जायज है, दुरुस्त है, मना नहीं है। जी أبو مسير رأس مرة. حدثنا سليمان بن حرب قال باب حدث من مزمز واستنشق من غرفة واحدة عن عبد الله بن زيد انه افرغ من الإناء على يديه فغسل وقف، बर्तन में पानी था उस बर्तन में पानी लिया और हाथ में डाला, और हाथ में डालने के बाद उन्होंने मिनल इनाय अला यदई है हाथ को पहले दोनों मरतबा हाथ को धोया, वसला औ मजमजा वस्तनशका मिन कफ्फतिन वाहिदतिन, एक ही टुल्लू के पानी से ये सारे काम उन्होंने किए, फगसला यदई अल मिरफकैन। अब यहाँ पर पूरे वजू में चेहरे को नहीं जिक्र किया गया कि चेहरे पर पानी डाला या नहीं, चेहरे को धोया या नहीं, बहरहाल हाथ को 3 मरतबा हाथ धोया और सर का मच्छा किया, पाँव 3 मरतबा धोया, फगसला यदई अल मिरफकैन मर्रतैन वो मसा बिरा से ही माँ अकबला व माँ अदबरा, जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में जो मसा होता था वो पूरे सर का मसा होता था, और इस तरीके से के शुरू के सर के मसे से इस तरीके से वो मसा करते थे, और मसा करते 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 इस हिस्से को अखीर तक खींच कर ले जाया करते थे, और अभी यह या ये हिस्सा जो बाकी है इस हिस्से को पीछे से आगे की तरफ लाया करते थे। तो इस तरीके से हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में पूरे सर का मसा होता था, तो इस तरीके से यहाँ पूरे सर का मसा भी रासी माँ अकबला व माँ अदबरा व गसला रिजलैन, और इसी तरीके से रिजलई है इलल काबैन तखनों तक, सुम्मा काल हाकदा वुजू रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जी أبو مسير الرأس مرة. حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا وهيب قال حدثنا عمرو بن يحيى عن أبيه قال شهدت عمرو بن أبي حسن سأل عبد الله بن زيد عن وضوء النبي صلى الله عليه وسلم فدعا بثور من ماء فتوضأ له فكفأه على يديه فغسلهما ثلاثا ثم أدخل يده في الإناء فمضمض واستنشق واستنثر ثلاثا بثلاث غرفات من ماء ثم دخل يده في الإناء فغسل وجهه ثلاثا ثم دخل يده في الإناء فغسل يديه إلى المرفقين مرتين مرتين ثم دخل يده في الإناء فمسح برأسه فأقبل بيديه بيده وأدبر بها ثم دخل يده في الإناء فغسل رجليه. حدثنا موسى قال حدثنا وهيب وقال مسح برأسه مرة. मुसनफ रहमतुल्लाह ताला अलैह ने तर्जमतुल बाब मुनक्किद किया, मसूर राह से मर्रतन यानी सर का मसा किया जाएगा वो एक मरतबा किया जाएगा। अभी तुम्हारे सामने जो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वुजू का जो तरीका जिक्र किया गया उसमें बताया गया कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चेहरे को 3 मरतबा धोया, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हाथ को 3 मरतबा धोया, पाँव को 3 मरतबा धोया, तो और सर के मसा के लिए इसमें 3 मरतबा है या नहीं है उस मसले को मुसनफ रहमतुल्लाह ताला ने यहाँ पर जिक्र किया। हमारे इमाम शाफी रहमतुल्लाह ने जिस तरीके से वुजू के दूसरे अज़ा जो है इसमें तसलीस मसनून है, इस तरीके से इमाम शाफी रहमतुल्लाह ने सर के मसाह के लिए भी तसलीस को मसनून करार देते हैं। इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह फरमाते हैं के तो दूसरे तमाम अज़ा में तो तसलीस 3 मरतबा करना मसनून है, लेकिन सर के मसा के लिए इसमें तसलीस मंसूर नहीं है। क्यों? इस वजह से कि 3 मरतबा पानी के जरिए से अगर तुम मसा करोगे तो वो 3 मरतबा पानी लगेगा और फिर वो मसा मसा नहीं रहेगा,
बल्कि मसा कसर हो जाएगा। या दूसरी वजह यह कि हुजूर अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सर के ऊपर क्या है एक ही मर्तबा मसा किया है, मुतद्दद बार मसा साबित नहीं है। और जिस रिवायत से मुतद्दद बार मसा जो मालूम होता है वो ये है कि हुजूर अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमेशा पंठे यानी बड़े बड़े बाल रखा करते थे। मैंने पहले भी गुज़िश्ता तुम्हें बताया था कि हुजूर अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सर मुंडाना सिर्फ हज के मौके पर या उमरा के मौके पर साबित है। हज और उमरा के अलावा हुजूर अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सर मुंडाना साबित नहीं है। बाल रखना चाहिए, लेकिन अब हम उलमाए किराम जो है वो तकरीबन सारे मुंडे होते हैं, तो उसकी वजह ये है कि हजरत अली रजी अल्लाह फरमाते कि हुजूर अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हर बाल की जड़ में क्या है नजासत है, इस वजह से गुसल में हर बाल की जड़ों में पानी पहुंचाना जरूरी है और ये बड़ा मुश्किल काम है। इसलिए हजरत अली फरमाते सुम्मा आदई तो रासी, मैंने अपने सर के साथ दुश्मनी इख्तियार कर ली, बस जहां बाल बड़े हो गए मैं उस तरह रखा कर उसको साफ कर रहा हूँ। तो गोया के ये सर मुंडवाना ये हजरत अली रजी अल्लाह तआला की सुन्नत है, और ये भी कोई हजरत की बात नहीं, खुद हुजूर अकदस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि अलैकुम बिसुन्नति व सुन्नतुल खुलफाई अर्राशिदीन अल महदीयीन। तो हजरत अली रजी अल्लाह तआला की भी अगर सुन्नत हो तो कोई हरज की बात नहीं। बहरहाल हुजूर अकदस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो सर का मसा एक ही मरतबा करते थे। अगर तीन मरतबा मसनून होता तो हुजूर अकदस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस तरीके से हाथ को चेहरे को तीन मरतबा धोते थे, इस तरह सर के मसे को भी तीन मरतबा धोते। लेकिन इन रिवायत से मालूम होता है जब मसा मरतन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक ही मरतबा मसा किया। जी باب وضوء الرجل مع امرأته وفضل وضوء المرأة وتوضأ عمر بالحميم ومن بيت الصانية. حدثنا عبد الله بن يوسف قال حدثنا مالك عن نافع عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما انه قال كان الرجال والنساء يوضؤون في زمان رسول الله صلى الله عليه وسلم جميعا. मुसनिर रहमतुल्लाह ताला ने यहाँ पर ये मसला बताया कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में एक ही बर्तन में एक ही जगह पर मर्द और औरत दोनों वजू करते थे, साथ साथ में वजू किया करते थे। मुसनिर रहमतुल्लाह ताला के इस तर्जमतुल बाब से तुम ये न समझना कि सारे के सारे लोग और सारी के सारी औरतें एक साथ एक जगह पर वजू करते होंगे और इस तरीके से करते होंगे, जैसा कि मौजूदा जमाने में जहाँ मर्द और औरत आपस में जमा हो जाते हैं, न पर्दे का एहतमाम होता है न कुछ होता है। हुजूर अकदर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में ऐसा नहीं था, बल्कि इमाम बुखारी रहमतुल्लाह तआला ने ये बताना चाहते हैं कि हर मर्द अपनी बीवी के साथ या महरम अपनी महरम औरत के साथ अपनी बेटी के साथ अपने घरवालों के साथ अगर वजू करता था तो एक ही बर्तन में वजू करते थे। हाँ, अगर अपनी बीवी के साथ अगर वजू करता था अपनी बीवी के साथ गुसल करता था तो एक ही बर्तन में गुसल किया करते थे, जैसे हजरत आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु अन्हा की रिवायत वगैरह से मालूम होता है। तो मुसनिर रहमतुल्लाह अलैह आजकल वजू और रजुल मा इमराते ही अपनी बीवी के साथ, और जाहिर बात है कि जब दोनों वजू करेंगे तो कभी मर्द का हाथ पहले गिरेगा कभी औरत का हाथ पहले गिरेगा, तो उस सूरत में पानी जो है माए मुस्तमल हुआ और माए मुस्तमल होने के बाद वो मर्द का बचा हुआ पानी औरत इस्तेमाल कर रही है, औरत का बचा हुआ पानी मर्द इस्तेमाल कर रहा है। वह फजल वजूल मराते, वजू जिस औरत पानी से जिसने वजू किया है और जो पानी औरत के वजू करने के बाद बच गया है उस पानी का इस्तेमाल करना भी जायज और दुरुस्त है। तीसरा मसला ये बयान किया कि तवज्जा उमर रजी अल्लाह तआला बिल हमीम, हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह तआला ने गर्म किए हुए पानी से वजू किया। असल में एक दूसरा मसला आएगा जो तुम्हारे सामने दूसरी किताबों में आया होगा कि जिस चीज पर आग का असर हुआ हो उस चीज के खाने से वजू वाजिब होगा या वजू वाजिब नहीं होगा। मसलन आदमी ने तरकारी खाई और क्या है खाना पकाया या वो खा लिया तो मिम्मा मस्सतिन नार,
जिसके ऊपर आग का असर पहुंचा हो उसको खाने की वजह से वुजू वाजिब होगा या नहीं है, और अइमा के नजदीक मिम्मा मसतुन नार से वुजू वाजिब होगा। इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, मिम्मा मसतुन नार, जिस चीज के ऊपर आग का असर पहुंचा हो, तरकारी हो, गोश्त हो, तो उसको खाने की वजह से वुजू, सफाई के लिए वुजू करो वो दूसरी बात, लेकिन इसके खाने की वजह से वुजू टूट नहीं जाएगा। अब यहाँ पर ये बताया कि देखो हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह तआला ने जब बैतुल मुकद्दस तशरीफ ले गए थे, तो बैतुल मुकद्दस में जो वजू करने का मौका आया, तो वहां पर गर्म पानी से हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह तआला ने, सर्दी होगी ठंड होगी, इसलिए वहां से गर्म पानी से हजरत उमर फारूक ने बिल माइल हमीम सख्त गर्म पानी से वजू किया, मिम बैते नसरानी था, नसरानी के घर से। तो यहाँ पर हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह तआला ने नसरानी के घर से गर्म पानी आया, उस गर्म पानी से हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु अन्हु ने वजू किया, और हजरत उमर ने ये नहीं पूछा कि भाई तुमने इससे पहले वजू किया था या नहीं किया था, या वजू का बचा हुआ पानी है या कैसा पानी है, कुछ किया नहीं, तो मालूम हुआ कि ये जायज और दुरुस्त है। जी باب صب النبي صلى الله عليه وسلم وضوءه على المغمى عليه. حدثنا ابو الوليد قال حدثنا ايه شعبة دوسري ابي نافع والی حدیث نافع نے انه قال كان الرجال والنساء يتوضؤون، اسے وہ احتمال پیدا ہوتا کہ سارے ایک ساتھ وضو کرتے ہو، اور آج کل تم لوگ تو پھر یہی چاہو گے کہ یہ جائز ہونا چاہیے کہ ایک ہی ہوش کے اوپر سارے مرد اور عورتیں ایک ساتھ مل کر وضو کریں، یہ مطلب نہیں ہے، بلکہ اپنے اپنے اہلیہ کے ساتھ، اپنے اپنے گھر والوں کے ساتھ، یتوضؤون فی زمان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جمیعا. حدثنا ابو الوليد قال حدثنا شعبة عن محمد بن المنكدر قال سمعت جابرا يقول جاء رسول الله صلى الله عليه وسلم يعودني وانا مريض لا اعقل، فتوضا وصب علي من وضوئه فعقلت، فقلت يا رسول الله لمن الميراث؟ انما يرثني كلالة. فنزلت آية الفرائض. हुजूर अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, हुजूर अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वुजू का जो बचा हुआ पानी था, वुजू का बचा हुआ पानी तो वैसे भी बरकत ही है, लेकिन हुजूर अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वजह से उसमें बरकत दोबाला हो जाती है। बहरहाल हुजूर अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक मोहमा अलही को, बेहोश आदमी को लाया गया, हुजूर अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वुजू किया, और वुजू का जो बचा हुआ पानी था वो उसके ऊपर डाला, अल्लाह तबारक व तआला ने उसके डालने की वजह से उसका अहमा जो है या बेहोशी जो है उसको दूर फरमा लिया। समय तो जाबिर रजी अल्लाह तआला यकुलो जा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यऊदुनी, हजरत हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरी इयादत के लिए, हजरत जाबिर रजी अल्लाह तआला बीमार थे तो फरमा रहे हैं कि मेरी इयादत के लिए हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए, वा अना मरीजुन ला आकलो, यानी मैं मरीज था और मर्ज होने की वजह से दिमाग के ऊपर कुछ असर था, जिसके वजह से मुझे समझ में नहीं आ रहा था, पता ही नहीं चल रहा था, बोल नहीं रहा था, बाद बीमारी ऐसी होती है कि आदमी बेहोश की तरह हो जाता है। फतवजा, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वजू किया, और वजू का बचा हुआ पानी, और सब अलैया मिन वजू ही, वजू का बचा हुआ पानी जो था हुजूर अकदर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरे ऊपर डाल दिया, अल्लाह तबारक व तआला ने उस पानी की बरकत से मुझे अकल आ गई, मुझे समझ आ गई, और मेरी बेहोशी खत्म हो गई। वो जब मेरी बेहोशी खत्म हो गई तो मैंने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा, फकुल तो या रसूलल्लाह, मेरी एक ही बेटी है तो मेरे लिए मीरास का क्या हुक्म है? तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि फराइज की जो आयतें हैं तकसीम मीरास की, वो आयतें नाजिल हुई। जी باب الغسل والوضوء في المثوب والقبره والخشب والحجاره. حدثنا عبد الله حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جو برتن استعمال ہوتے تھے، ظاہر بات ہے کہ آج کل ہمارے یہاں جو برتن استعمال ہو رہے ہیں وہ کیا ہے، تانبا کے ہیں، پتل کے ہیں، اور ایلومینیم کے ہیں، اور اس قسم کی چیزوں کے ہیں، اور اب جو آ رہا ہے وہ کیا ہے، کاغذ کے آ رہے ہیں، اور کیا ہے اس کے علاوہ دوسری چیزوں کے بھی آ رہے ہیں، اور پلاسٹک کے آ رہے ہیں، تو بہرحال تو اس طریقے سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کبھی ہم جو برتن ہوا کرتے تھے لکڑیوں سے بنائے جاتے تھے، کبھی اس کو پتھروں کے ذریعے سے بنائے جاتے تھے، کبھی تانبا پیتل وغیرہ کے ذریعے سے بنائے جاتے تھے، ہر ایک کا نام الگ الگ ہوتا تھا، اور کوئی کیا ہے، اور اس کی سائز بھی الگ ہوتی تھی،
कोई ढोल की तरह होता था, कोई तगारा या टस की तरह होता था, कोई खांचे की तरह होता था, और कोई जो होता था वो छोटा सा होता था, वो उसका छोटा होता था, अंदर से वो बड़ा होता था। 42 किस्म के मुख्तलिफ किस्म के बर्तन हुआ करते थे। मुसनी रहमतुल्लाह ताला अलैह यहाँ पर ये बताना चाह रहे हैं, बाबुन अल गुस्लो वल वुजू, गुसल करना भी जायज, और वुजू के लिए भी इस किस्म के कपड़ों को, इस किस्म के बर्तनों को इस्तेमाल करना जायज है। मिखजब, मिखजब जो है वो भी एक किस्म का क्या है, बर्तन है कि उसमें कपड़े वगैरह भी धोए जाता। हमारे हमारे जमाने में हम जिसको हम तगारा कहते हैं, बस वो तगारा की तरह समझ लो कि उसमें कपड़े भी धोए जाते हैं, गुसल करने के लिए भी इस्तेमाल किया जाता है। कद्दा, कदह को कद्दा जैसे हमारे यहाँ कहते हैं, छोटा सा प्याला होता है। वल खशब, लकड़ी से बना हुआ है वो हजारा, और ये बर्तन होता है जो पत्थर से बनाया गया होता है, तो इनको इस्तेमाल करना चाहिए। जी हदसना حدثنا عبد الله بن منير سمع عبد الله بن بكر قال حدثنا حميد عن انس رضي الله تعالى عنه قال حضرت الصلاة فقام من كان قريب الدار الى يعني سلم. हुजूर अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास ये हदीस भी पहले तुम्हारे सामने गुजर गई है। हुजूर अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उंगलियों मुबारक से पानी निकला था। हुजूर अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक मरतबा मजलिस लगी हुई थी, असर की नमाज का वक्त आ गया, तो वुजू करने के लिए जो लोग उस जिस जगह पर मजलिस लगी हुई थी उसके इर्द गिर्द रहते थे, वो लोग तो अपने अपने घरों में चले गए और उन्होंने वहां जाकर वुजू किया। लेकिन हम लोग जो थे, जो बाहर से आए हुए थे, हमारा कोई घर नहीं था और उस जमाने में मस्जिद में वुजू का कोई इंतजाम नहीं था, तो इस वजह से फिर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हमने शिकायत की, तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अच्छा बर्तन में पानी हो तो लाओ। वो पानी लाया गया और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसमें हद रखा और उसमें से पानी निकला और हमने उसे वुजू किया। फकाम मन काना करीब उद्दार है, فقام من كان قريب الدار إلى أهله وبقي قوم فأوتي رسول الله صلى الله عليه وسلم بمقطب من حجارة. بمخزب यहाँ पर ये मखजब लाई गई, ये हदीस यहाँ पर लाई गई सिर्फ इस वजह से कि देखो ये मखजब जो है वो एक तश्त है या क्या कहते हैं तगारा है। उस तगारे में क्या है, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने लाया गया, उसमें पानी था, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसमें हाथ रखा जो हजार पत्थर का था। فصور المحراب أن يبسط فيه كفه فتوضأ القوم كلهم قلنا كم كنتم قال 80 وزيادة. तो फिर उस सूरत में क्या है, वो उसका मुंह छोटा था तो इस वजह से उसमें से हाथ डालकर किया जाता था। बहरहाल 80 आदमियों ने उस वक्त वुजू किया था, हुजूर अब्दा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दस्त मुबारक से निकले हुए पानी से। जी حدثنا محمد بن علي قال حدثنا ابو اسامه عن بريد عن ابي برده عن ابي موسى رضي الله تعالى عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم مصلي رحمة الله تعالى يحدثني عن ذكر كي दा बे कदाहिन, कदा की वजह कद्दा जिसको हम कहते हैं प्याला, का लाया गया हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास और उस कद्दा में पानी था। जी أن النبي صلى الله عليه وسلم دعا بقدح في ماء فغسل يديه ووجهه فيه ومد فيه. حدثنا أحمد بن يونس قال حدثنا عبد العزيز بن أبي سلمة قال حدثنا عمرو بن يحيى عن أبيه عن عبد الله بن زيد رضي الله تعالى عنه قال أتى رسول الله صلى الله عليه وسلم فأخرجنا له ماء في ثور من صفر فتوضأ فغسل وجهه ثلاثا ويديه यहाँ पर مرة. ये यहाँ पर हुजूर अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो ये हदीस जिक्र की गई है, इसमें इस ये हदीस जो अभी तुमने पढ़ी वो इस वजह से लाया कि इसमें तौर का जिक्र है। तौर ये उस जमाने का क्या है बर्तन है कि जो तांबा पीतल के जरिए से बनाया जाता था। तौरुन मिन सिवरिन या मिन सिवर पीतल के जरिए से, तांबे के जरिए से उसको बनाया जाता था। فغسل وجهه ثلاثا ويديه مرتين مرتين ومسح برأسه فأقبل به وأدبر وغسل رجليه. حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرني عبيد الله بن عبد الله بن عتبة أن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت لما ثقل النبي صلى الله عليه وسلم हुजूर अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब बीमार हो गए और आखिर में 13 दिन बीमार रहे, हुजूर अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उसकी तफसील आगे आएगी कि हुजूर अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मरतबा किसी जनाजे के लिए या जन्नतुल बकी में तशरीफ ले गए थे, वहीं से हुजूर अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सर में दर्द की तकलीफ शुरू हुई।
हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहां से तशरीफ लाए हैं, या हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह ताला अन्हा को भी इत्तेफाकन हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह ताला अन्हा को भी उस वक्त सर के दर्द की तकलीफ शुरू हुई और वो तकलीफ ज्यादा बढ़ गई। महबूबा थी, इस वजह से उन्होंने हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहा, वाह रासा, ओ मेरा सर। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि घबराते क्यों है, अगर तू मर जाएगी तो मैं तुझे गुसल दूंगा, कफन दूंगा, दफन करूंगा। हजरत आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह तआला ने कहा कि हाँ, आप तो यही चाहते हैं कि मैं मर जाऊं तो शाम को दूसरी बीवी लाए। बहरहाल इस किस्म की बातचीत हुई और यहाँ से हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी कहा कि तू क्या कहती है कि सर में दर्द, मुझे भी सर में दर्द हो रहा है। यहाँ से हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीमारी की शुरुआत हुई और फिर हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रोजाना बीमारी बढ़ती रही बढ़ती रही। फिर जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब तक हो सका वहां तक तो बारी बारी जाते रहे, लेकिन फिर जब बारी बारी जाना भी मुश्किल हुआ तो हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला फरमाती है कि हमने औरतों ने आपस में तय किया कि हुजूर अकदर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो अब बारी बारी हर एक के घर जाना है तो जाना पड़ता है, बीमार है, तकलीफ है, इस वजह से हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी एक जगह पर ही रहेंगे और हम सब औरतें उसी जगह पर आएगी। चुनांचे ये किया गया और सबका इत्तेफाक हुआ इस बात का कि हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह के साथ ज्यादा ताल्लुक है। इस वक्त भी बार बार पूछ रहे हैं कल कहाँ बारी है, कल कहाँ बारी है, गोया चाहते हैं कि हजरत आयशा क्या हो। इस वजह से उन्होंने कहा कि आप ही के घर में रखें। चुनाचे अब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह के हुजरा मुबारक में रहे और सारी औरतें हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इयादत के लिए उसी घर में तशरीफ लाती रही। لما ثقل النبي صلى الله عليه وسلم واشتد हुजूर به अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जब बीमार सर में भारी हो गया, सर में दर्द शुरू हो गया, वस्तद बिही वजूहू, और आपका दर्द बहुत सख्त हो गया, तो استأذن أزواجه في أن يمرض في بيت हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने अजवाज से इजाजत ली कि भाई हर एक घर में आना बड़ा मुश्किल है, ऐसा करो कि किसी एक जगह पर तय कर लो, सब उसी जगह पर आएंगे इयादत के लिए और एक ही जगह पर रहना होगा। इस्ताज़न अज़वाजहू, استأذن أزواجه في أن يمرض في بيتي فأذن له وخرج اي النبي عمر رضا في بيتي, कि मेरे घर में ही इयादत की जाएगी। यूमर रजा, मरीज की इयादत करना, फी बैती, मेरे घर में। فأذن له فخرج النبي صلى الله عليه وسلم بين رجلين और अब تخطب इस بهما तरीके से हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला के हुजरे मुबारक में, हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला के हुजरे में हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कयाम हो गया। हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला का हुजरे मुबारक मस्जिद नबवी के बिल्कुल करीबी था, यानी दरमियान सिर्फ एक दीवार ही थी। उस दीवार को खोल कर अंदर आ जाए तो मस्जिद में, और मस्जिद से दीवार खोलकर चला जाए तो हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला के कमरे में। आज हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो मजार मुकद्दस है, वो मजार मुकद्दस हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला के कमरे ही में है, जो उस जमाने में कमरा था। आज भी हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र मुबारक, हजरत अबू बकर, हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह तआला की कब्र मुबारक उसी हुजरे में, जिस हुजरे में हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला रहती थी, वो उसी हुजरे में है और एक कब्र की जगह अभी बाकी है। जब हजरत उमर इब्ने अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह अलैह का दौर आया, यानी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इंतकाल के तकरीबन 100 साल के बाद, हजरत उमर इब्ने अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह ताला अलैह ने हुजूर अकदर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, हजरत अबू बकर, हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह तआला का जो कब्र मुबारक, यानी हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला का जो हुजरा था और उस हुजरे की जो दीवार थी, उस दीवार को छोड़कर करीब से ये चार कोने वाला कमरा था। हजरत उमर इब्न अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह तआला ने एक और दीवार बनाई जिसमें चार की जगह पर पांच कोने रखे गए। चार के काबा शरीफ की भी चार दीवार थी तो उनसे मुशाबहत न हो, इस वजह से एक दीवार बनाई गई पांच की, और वो दीवार ऊपर तक बनाई गई।
फिर इसके बाद जब और दोहराए मस्जिद नबी बनने लगी तो इसी दीवार के साथ एक दूसरी दीवार बनाई गई, ऊपर तक बनाई गई, जो इस वक्त हम जाते हैं और हमको जो क्या है जाले के अंदर में से जो दीवार दिखती है वो ये दीवार है। 500 साल से आज तक किसी ने हुजूर अकदर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की असल कब्र मुबारक जो हजरत आयशा के हुजरे मुबारक में थी, ये वो कहते हैं कि एक मरतबा वो हुजरे की दीवार किसी वजह से टूट गई थी तो उसके मरम्मत की गई थी, लेकिन 500 साल से क्या है हुजूर अकदर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र मुबारक वाली जगह को खोला नहीं गया। हाँ, अब हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का जब दौर आएगा और हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का जब इंतकाल होगा तो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के तदफीन के लिए उस जगह को खोला जाएगा। बहरहाल हुजूर अकदर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मकबूल था कि हजरत आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु अन्हा के कमरे में हुजूर अकदर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस बीमारी के अय्याम में जो तकरीबन 13 दिन थे हुजूर अकदर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहे। इनमें जब हुजूर अकदर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तकलीफ और मशक्कत ज्यादा होती थी तो फिर मस्जिद में तशरीफ नहीं ले जाते थे, लेकिन अगर मशक्कत ज्यादा नहीं होती थी, तकलीफ ज्यादा नहीं होती थी, तो हुजूर अकदर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहारे के जरिए से भी मस्जिद में तशरीफ ले जाते थे और इमामत करते नमाज पढ़ाते थे, या बगैर इमामत के भी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज पढ़ी है। बहरहाल इमामत करके हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज पढ़ाया करते थे। उस वक्त हुजूर अकदर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अकेले जाकर चलने की ताकत नहीं थी, सहारा के साथ जाया करते थे। उस वक्त हुजूर अकदर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सहारा लेकर चलने वाले कौन कौन थे, तो हजरत अब्बास रजी अल्लाह तआला थे एक तरफ, हजरत अब्बास रजी अल्लाह तआला थे और दूसरी तरफ भी एक दूसरे आदमी थे। रावी ने पूछा, तुम्हें मालूम है कि हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला आदमी का जो नाम लिया और हजरत अब्बास रजी अल्लाह तआला और दूसरे आदमी का नाम नहीं लिया वो कौन थे, तुम जानते हो? कहा कि नहीं। कहा कि वो हजरत अली थे। बाद शुर्रा ने यहाँ पर यूं कहो कि बात का बतंगड़ बनाना शुरू कर दिया और वो ये जोड़ लिया कि हजरत आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु ताला हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला से खुश नहीं थी, नाराज थी, और नाराजगी की वजह भी बताते हैं कि हुजूर अकदर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु ताला को जब तोहमत लगाई गई उस वक्त बहुत सारे लोगों से हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मशवरा लिया, हजरत आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु ताला के मुतालिक पूछा तो उस वक्त हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला से भी पूछा तो हजरत अली रज़ियल्लाहु ताला ने फरमाया कि या रसूल अल्लाह, एक औरत के लिए इतनी मशक्कत उठाने की क्या जरूरत है, लोग उसके मुतालिक कह रहे थे उसको छोड़ो दूसरी शादी कर लो। बस ये हजरत आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु ताला को पसंद नहीं आया कि हजरत उमर ने ऐसा, हजरत अली ने ऐसा मशवरा क्यों दिया, इस वजह से वो नाराज हो। बहरहाल मुहक्किकीन ये तो शुरा फरमाते हैं, लेकिन मुहक्किकीन हजरात फरमाते हैं कि ये बात सही नहीं है। हजरत आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु ताला ना हुजूर अकदर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ौजा मोहतरमा थी, हुजूर अकदर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खास अहलिया मोहतरमा थी, हुजूर अकदर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मोहब्बत भी बहुत थी, हुजूर अकदर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हदीसों की बहुत बड़ी आलिमा भी थी, और वो इस तरीके से क्या है हसद रखें ये सही नहीं है। हुजूर अकदर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा किराम रिदवानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन को सोहबत की वजह से जो दर्जा अता फरमाया वो दर्जा आज दुनिया में किसी के पास नहीं है, बड़े से बड़ा गौस और कुतुब भी सहाबी के दर्जे तक नहीं पहुंच सकता। तो हुजूर अकदर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिनकी तरबियत फरमाई हो वो ऐसा दुनियावी चीज में जैसे हजरत आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु ताला अन्हा है, हजरत अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हा जिनके मुतल्लिक बहुत सारे लोग वो अपनी जबान को खराब करते हैं तो ये सही नहीं। तो फिर क्या था, फिर हजरत आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने एक का तो नाम लिया हजरत अब्बास का, दूसरे का नाम क्यों नहीं लिया? तो उसका मुहक्किकीन जवाब देते हैं कि असल उसमें ये है कि हुजूर अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के
मुबारका में बिस्तर पर थे, चारपाई पर थे। चारपाई से उठे तो एक तरफ हजरत अब्बास रज़ियल्लाहु ताला उन्होंने हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सहारा दिया, और दूसरी तरफ हजरत उम्मे आयमन रजी अल्लाह तआला अन्हा, ये हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आजाद करदा बांदी है। उस बांदी ने हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सहारा दिया और वो सहारा देकर दहली तक ले आई, और दहली से फिर आगे हजरत अली रजी अल्लाह तआला उन्होंने सहारा दिया, और हजरत अली रजी अल्लाह तआला के सहारे से हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद में पहुंचे। तो वहां पर तो एक ही सहारा था हजरत अब्बास का, हुजरे मुबारक भी और मस्जिद नबवी भी, और दूसरी तरफ सहारा देने वाले अलग अलग थे। इस वजह से रावी ने हजरत आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने एक तरफ हजरत अब्बास का नाम लिया और रजुलन आकर कह दिया। हजरत आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को हजरत अली रजी अल्लाह तआला के साथ हसद था, नाराजगी थी, ऐसी बात नहीं है। सहाबाए किराम रिजवानुल्लाह तआला मजमईन के कुलूब अल्लाह तबारक व तआला ने हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सोहबत की वजह से ऐसा पाक और साफ फरमा दिया था कि हुब्बे माल, हुब्बे दुनिया या इस किस्म की जो दूसरी मोहब्बत जो थी उनके दिल में थी नहीं, और उनका दिल क्या है, पाक था, साफ था। रदी अल्लाहु अन्हु वरदु अन्हु जी। وخرج النبي صلى الله عليه وسلم بين رجلين تأخذ رجلاه في الأرض بين عباس ورجل آخر، قال عبيد الله: فأخبرت عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنه فقال: أتدري من الرجل الآخر؟ قلت لا، قال: هو علي بن أبي طالب. وكانت عائشة تحدث أن النبي صلى الله عليه وسلم قال بعدما دخل بيته واشتد وجعه: هريقوا علي من حضور سبع. اقدس صلی اللہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کے قدوے مبارکہ میں رہنے لگے، اور پھر جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کوئی مرض میں تشدید ہوتی تھی تو اس زمانے کے دستور کے مطابق حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کو پانی ڈالا نہلایا جاتا تھا، پانی ڈالا جاتا تھا، اور اس طریقے سے پانی ڈالنے کی وجہ سے شفا ہوتی تھی۔ حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سات چشموں کا پانی لایا جائے اور سات چشمے کو پانی لا کر مجھ کو نہلایا جائے۔ چنانچہ حضور اکبر صلی اللہ علیہ وسلم کو سات چشموں کا پانی لایا گیا۔ حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس بہت بڑا ٹب تھا جس میں پانی ڈال کر نہلانے کی وجہ سے باہر پانی نہیں گرتا تھا، تو حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے اس ٹب میں بٹھا کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر مشکی جیسے وہ پانی ڈالا گیا۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی بے ہوشی طاری ہو گئی، پھر جب ہوش میں آئے تو پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا پانی ڈالو، طریقے سے سات مرتبہ پانی ڈالا گیا، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی طبیعت درست نہیں ہوئی تو پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں تشریف نہیں لے گئے۔ من سبع قرابین حريق علي من سبع قرب لم تهلل أوكيتهن لعلي. لم تحلل اوقیتنا، یعنی ایسے مشکیزے کہ جس کا ڈاٹ، جس کا منہ کھولا نہ گیا ہو، یعنی پانی پر کسی کا ہاتھ وغیرہ نہ لگا ہو، ایسا صاف شفاف پانی مجھ پر ڈالا جائے جی۔ لعلي أعهد إلى الناس وأجلس في وأجلس مصر. أجلس في مخزب، مخزب ٹب کو جس کا ترجمہ میں نے کیا ٹب، یعنی ایسا ٹب کے جس میں آدمی آرام سے بیٹھ جائے اور پانی ڈالا جائے اور پانی ادھر ادھر نہ گرے جی۔ وأجلس في مقطب لحفصة زوج النبي صلى الله عليه وسلم، ثم طفقنا نصب عليه تلك حتى طفق يشير إلينا أن قد فعلتن، ثم خرج إلى الناس. باب الوضوء من الثور. اور حدثنا یہی وہی جو برتن جو ہے مختلف نام کے، مختلف قسم کے الگ الگ ہوتے تھے، اس کو بتایا گیا یہاں پر۔
حدثنا خالد بن مخلد قال حدثنا سليمان قال حدثني عمرو بن يحيى عن أبيه قال كان عمي يكثر من الوضوء فقال لي عبد الله بن زيد أخبرني كيف رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يتوضأ فدعا بثوب من ماء فكفى على يديه فغسلهما ثلاث यानी مرات. झुकाया उस बर्तन को झुकाया, अंदर पानी, अंदर हाथ डालकर पानी नहीं ले सकते थे, इसलिए जैसे लोटा वगैरह होगा उसमें पानी था तो उसको झुकाकर पहले दोनों हाथों को धोए। जी ثم دخل يده في الثور فمضمض واستنثر ثلاث مرات من طرفة واحدة ثم دخل يده فاغترف بهما فغسل وجهه ثلاث مرات ثم غسل يديه إلى المرفقين مرتين مرتين ثم أخذ بيديه ماء فمسح رأسه فأدبر بيديه وأقبل ثم غسل رجليه فقال هكذا رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يتوضأ. حدثنا مسدد قال حدثنا حماد عن ثابت عن انس رضي الله تعالى عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم دعا بإناء من ماء فأوتي بقدح رفعه हजरत الضوء. अनस रजी अल्लाह ताला उन्होंने हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वुजू के तरीके को बताने के लिए पानी मंगवाया था, कदह यहाँ पर आया, बेनाइन मिनाइन पोते बेकदन। فأوتي بقدح رهراء فيه شيء من ماء فوضع أصابعه فيه لا فقال لا यानी बिल्कुल फुल भरा हुआ था वो। जी فوضع أصابعه فيه فقال أنس فجعلت أنظر إلى الماء ينبو من بين أصابعه قال أنس فخسر हुजूर अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पोर्वे मुबारक से, हुजूर अकबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ मुबारक से चश्मे की तरह पानी निकल रहा था और उस पानी से उन लोगों ने वजू किया। जी قال أنس فحذرت من توضأ ما بين अंदाजा السبع किया, हजर तो क्या मैंने अंदाजा किया, मैंने अंदाजा किया कि कितने आदमी ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दस्ते मुबारक से जो पानी निकल रहा था उस पानी से कितने आदमी ने वजू किया, मैंने अंदाजा किया तो तकरीबन सभी ने ला समानी 70 से 80 आदमियों ने हुजूर अब्दा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस पानी से वुजू किया। जी فحذرت من توضأ ما بين 70 إلى 80. باب الوضوء بالمد. حدثنا ابو نعيم قال حدثنا مسعر قال حدثني ابن جبر قال سمعت انس يقول كان النبي صلى الله عليه وسلم يغسل مصلي رحمت الله تعالى عليه نے ترجمة الباب ذکر کیا, بابن الوضوء بالمد, एक मुद पानी से वुजू करना। मुद ये क्या है, कितना होता है, वजन कितना होता है, कैसा होता है, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में मुद कैसा होता था और एक मुद में कितने मुद का एक सा होता है, चार मुद का एक सा होता है, ये वगैरह तफसीले और मेरे पास क्या कहते हैं रांधेर में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में जो मूड था उस मूड की कॉपी भी रखी हुई है। बहरहाल उस एक मूड से हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वुजू फरमाया करते थे। देखो ये याद रखना कि वुजू करने के लिए और गुसल करने के लिए पानी की मकदार तो मुतय्यन नहीं है कि भाई कम से कम इतना पानी से वुजू करो या ज्यादा से ज्यादा इतने पानी से वुजू करो, लिमिट तो है नहीं। वुजू के लिए जितने पानी की जरूरत हो बगैर इसराफ के उससे वुजू करना चाहिए, गुसल के लिए भी जितने पानी से गुसल करना गुसल हो जाता हो उतने पानी से इस्तेमाल करना चाहिए, चाहे तो फिर वो एक मुद हो, दो मुद हो, तीन मुद हो, चार मुद हो। तो याद रखना कि यहाँ ये मुद वगैरह को बताने से इमाम बुखारी का रहमतुल्लाह तआला का ये मतलब नहीं है कि एक मुद से ही वुजू किया जाए, एक मुद से ज्यादा इस्तेमाल न किया जाए। मतलब ये कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में पानी को बहुत ही एहतमाम के साथ, पानी को बहुत ही एहतियात के साथ इस्तेमाल किया जाता था। मैंने इससे पहले तुम्हें बताया था और हजरत मौलाना अबरारुल हक साहब हरदोई रहमतुल्लाह ताला अलैह के मकोला मैंने तुम्हारे सामने जिक्र किया कि वो जब आते थे डबेल वगैरह में तो फिर उस सूरत में वो तकरीर में बताया करते थे कि पानी में इसराफ मत करो, बल्कि वो आजकल जो नल पर जो क्या वुजू करने के लिए बैठते हैं वाकई में उसमें बहुत इसराफ होता है। मैंने एक मरतबा अंदाजा किया कि नल पर पानी, नल पर वुजू करने के लिए हम खोलकर बैठ गए और वुजू करने लगे तो उस खोलने से शुरुआत से लेकर वुजू से फरागत तक कितना पानी
इस्तेमाल होता है। तो मैंने उसको ये देखा कि तकरीबन बड़ी बाल्टी में से आधी बाल्टी पानी जाया होता है उसमें, जिसे हम क्या है नल खोलकर वजू करते हैं। तो मौलाना अबराउल हक साहब मना करते थे और कहते थे कि इसराफ है, और हदीस में वजू में भी इसराफ करने से मना किया गया है, इस वजह से लोटे में पानी भरकर वजू करना चाहिए, इसमें कम इस्तेमाल होता है। लेकिन और ये वाकई में करना तो चाहिए, लेकिन क्योंकि हमारे यहाँ पानी के क्या है शॉर्टेज नहीं है, पानी की तंगी नहीं है, फरावानी है, बहुत सहूलत के साथ बहुत आसानी के साथ पानी मिल जाता है। इसमें एक मसला इतना भी ये बता दूं कि मैंने अभी बताया कि एक मुद्द से ज्यादा पानी इस्तेमाल करना जायज है, तो वो उस सूरत में जबकि वो तुम्हारा अपना पानी हो। तो अगर वक्फ का पानी है, मस्जिद मदरसा का पानी है, तो फिर उस सूरत में उस पानी को ज्यादा इस्तेमाल करना नाजायज होगा, इसराफ होगा, मना होगा और हराम होगा, इसलिए कि तो वक्फ का पानी है। बहरहाल मैं अभी ये बता रहा था कि हम लोगों के यहाँ फरावानी है, इस वजह से हम लोग इसका एहतमाम नहीं करते और बहुत ही कसरत के साथ पानी का इस्तेमाल करते हैं, और ये अच्छा नहीं है। अल्लाह तबारक व तआला के यहाँ हमें इसका जवाब देना पड़ेगा। हुजूर अकदर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मुद से वजू फरमाया करते थे और एक सा हुजूर अकदर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गुस्ल किया करते थे। 2 किलो, 3, 1, 2 लीटर, 3 लीटर पानी से तो हमारा गुस्ल होता ही नहीं, चाहे तो देख लेना 3 लीटर पानी भरकर, समझ में आए। लेकिन हुजूर अकदर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या है उसने गुस्ल फरमा लिया करते थे। एक मर्तबा मैं हज के लिए गया और अरफा के मैदान में जोहर से पहले पहुंच गए, जोहर से पहले वुजू पेशाब वगैरह से फारिग होना था, तो मैं एक लोटा लिया और लोटा लेकर पानी वगैरह भरकर मैं इस्तिंजा वगैरह से फारिग हुआ और वुजू करना चाहता था। इतने ही में एक हबशी आदमी, यमनी होगा या हबशी होता होगा, काला आदमी था और अपने हाथ में कोको कोला की बोतल, मेरे ख्याल से 250 मिलीग्राम की होती है वो कोको कोला की बोतल छोटी, वो कोको कोला की बोतल उसके पास थी और वो पानी तलाश कर रहा था। मैं सामने में आ गया तो उसने मुझे देखा तो मेरे हाथ लोटे में पानी है, तो मुझे आप पानी देंगे? मैंने जरूर दिया, उसको उसने बोतल भरी। अब मेरे दिल में आया कि इस एक बोतल पानी से कैसे वुजू करेगा। मैं वहीं खड़ा हो गया और उसने वहीं बैठे बैठे उस एक ही बोतल पानी से 250 ग्राम पानी से उसने वुजू करना शुरू किया। वुजू किया, चेहरा धोया, हाथ धोया, पांव धोया और वो पूरा का पूरा 250 ग्राम पानी में उसने वुजू कर। मैं सोचता ही रह गया कि एक लोटा पानी है फिर भी हमसे क्या हो जाता है, वो पानी कम पड़ता है और इसने 250 लोटा। बहरहाल वो चूंकि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों के ऊपर अमल करने वाले या उन जगह के वो लोग थे कि जहाँ पानी की शॉर्टेज होती है, तो इस वजह से वो उनको पानी को इस्तेमाल करना ये अच्छी तरीके से वो जानते थे। बहरहाल मेरी तकरीर का मकसद भी ये है कि हम लोग जो आंखें बंद करके बहुत सारा पानी को इस्तेमाल करते हैं, पानी को गिराते हैं, जाया करते हैं, इसराफ करते हैं, ये नहीं करना चाहिए। बाबुन अल वुजू बिल मुद्दे। حدثنا ابو نعيم قال حدثنا مسعر قال حدثني ابن جبر قال سمعت انس يقول كان النبي صلى الله عليه وسلم يغسل او كان يغتسل بالصاع الى 5 امداد ويتوضا بالمسك. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ایک سا पानी से वुजू करते थे, एक सा में 4 मुद होते हैं, तो 4 मुद पानी से हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गुस्ल फरमाते थे और एक मुद से हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वुजू फरमाते थे। मैंने अभी बताया कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कितना कम पानी इस्तेमाल करते थे, ये बताना मकसूद है, ये कहना मकसूद नहीं है कि गुस्ल में एक सा से ज्यादा इस्तेमाल करना जायज नहीं
और वजू में एक मुठ से ज्यादा इस्तेमाल करना जायज नहीं। जी باب المسح على الخفين. بس مسألة الكفين إن شاء الله. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك ونتوب إليك. المدرسة کی طرف سے چھٹی ہے آئندہ کل، آه. مدرسے کی طرف اگست سے چھٹی ہے 15 اگست کو. کتنے؟ جی، مجھے بھی یاد آ گیا 15 اگست، لیکن کتنے کتنے سعادت مند شاگرد ہیں، وہ یوں کہہ رہے ہیں کہ ہم تو چھٹی نہیں چاہتے، لیکن کیا کریں، مدرسے کی طرف سے چھٹی ہے، اس لیے ہمیں چھٹی منانی ہی پڑے گی. اللہ تعالیٰ خیر و عافیت کے ساتھ، بہت فکر ہو رہی ہے آپ لوگوں کے، ہندوستان کے مسلمانوں کی اور ہندوستان کے کیا ہے لوگوں کی. اللہ تعالیٰ تمام لوگوں کو، مسلمان کو، غیر مسلم کو، سب کو سکون، اطمینان، راحت نصیب فرمائے، ساری آمین پریشانیوں کو دور کرے. آمین. چلو پھر، کلو چھٹی ہے تو جانے کو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ السلام علیکم وبرکاتہ. ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام.